الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم سلم لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما جمال حسن قرآن جمال و حسن قرآن نور جانے ہر مسلمان ہے جمال و حسن قرآن نور جانے ہر مسلمان ہے قمر ہے چاند اوروں کا قمر کون ہے قمر قمر چاند کو کہتے ہیں وہ جو آسمان پہ چمکتا ہے تو شاعر کہتا ہے کہ قمر ہے چاند اوروں کا تو پھر ہمارا بھی تو کوئی ہوگا نا آپ کو پتہ ہے کون ہے ہمارا چاند جمال و حسن قرآن نور جانے ہر مسلمان ہے قمر ہے چاند اوروں کا ہمارا چاند قرآن ہے قمر ہے چاند اوروں کا ہمارا چاند ہمارا چاند تو پھر تقاضا کیا ہے کہ جس طرح اس چاند کی چاندنی بھاتی ہے خوبصورت لگتی ہے اس سے فائدے پہنچتے ہیں تو اگر ہمارا چاند قرآن ہے تو اس کی چاندنی بھی بھا جانی چاہیے اس کی چاندنی سے بھی ہمارے سینے منور ہونے چاہیے اور اس سے ہمیں وہ فائدے حاصل کرنے چاہیے جن کی ہمیں ضرورت ہے اس کو سنانے کا یہ مطلب ہے دوبارہ سماعت فرمائیے کہ حسن قرآن نور جانے ہر مسلمان ہے قمر ہے چاند اوروں کا ہمارا چاند قرآن ہے نظیر اس کی نہیں جمتی نظر میں فکر کر دیکھا نظیر اس کی نہیں جمتی نظر میں فکر کر دیکھا بھلا کیوں کر نہ ہو یکتا کلام پاک رحمہ ہے یعنی غور کر کر کے ہم نے ہر طرف دیکھ لیا کہ اس قرآن کی مثال کائنات میں اور کوئی نہیں ہے تو شاعر کہہ رہا ہے کہ اس کی مثال تمہیں کہاں سے ملے گی کہ کائنات میں جہاں بھی کوئی کلام ہوگا وہ کسی بندے کا ہوگا تو یہ تو رحمان کا کلام ہے تو تمہیں کائنات میں اس کی مثل کہیں مل ہی نہیں سکتی تو پھر اے انسان تجھے کیا کرنا چاہیے بہارِ جاویداں پیدا ہے بہارِ جاویداں پیدا ہے اس کی ہر عبارت میں بہارِ جاویداں پیدا ہے اس کی ہر عبارت میں نہ وہ خوبی چمن میں ہے نہ اس سا کوئی بستاں ہے
ना कोई चमन के अंदर ऐसी बहार ऐसी खुशबू हो सकती है और ना ही कोई बाग कुरान के बाग जैसा हो सकता है। खुदा के कौल से कौले बशर क्यों कर बराबर हो, खुदा के कौल से कौले बशर क्यों कर बराबर हो, वहां कुदरत यहां दरमांदगी बस फर्क नुमाया है। जमालो हुस्न कुरान नूरे जान नूरे जाने हर मुसलमा है, कमर है चांद औरों का हमारा चांद कुरान है। भला क्यों करना हो यकता के कलाम पाके रहमा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस पाक कलाम की चांदनी हमें अपने सीनों में उतार कर इसे उस तरह मुनव्वर करने की तौफीक अता फरमाए जिस तरह रब हमारे सीने देखना चाहता है। हमारी कोशिशों को अल्लाह पाक बार आवर फरमा दे और हम अपने इस मिशन में कामयाब हो सकें, अपनी जात के हवाले से भी और अपनी जिम्मेदारी के हवाले से भी। वो मिशन क्या है कि हम नगमाए कुरानी जरा मोहब्बत से बोलें, जज्बे के साथ और अपनी जिम्मेदारी को महसूस करते हुए कि हम नगमाए कुरानी हर फर्द को हम इसका أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياء إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض ويركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير صدق الله العظيم. जी हस्ब मामूल हम तर्जमे की तरफ मुतवज्जे होंगे। वमन युवल्लिहिम और जो फेरेगा इनकी तरफ यौम इज़िन उस दिन दुबुराहू अपनी पीठ इल्ला मगर मुतहर्रिफा पैंतरा बदलने वाला लिक़तालिन लड़ाई के लिए औ मुतहय्यिज़न या पलट कर आने वाला इलाफियतिन अपनी जमात की तरफ फ़क़द बा तो वो मुस्तहिक होगा बिग़ज़बिन गज़ब का मिनल्लाहि गज़ब का मिनल्लाहि अल्लाह के यानी अल्लाह के गज़ब का वमावाहु और उसका ठिकाना जहन्नम जहन्नम है वबिसल मसीर और क्या ही बुरी जगह है लौटने की। ये आपको याद है कि कल जहाँ पर हमने सबक मुकम्मल किया था ये जंग के मुतल्लिक गुफ्तगू चल रही थी तो यहाँ मैदान जंग ही की बात आगे चल रही है कि किसी मुसलमान को ये जेब नहीं देता कि वो काफिरों के साथ जब जंग लड़ रहा हो तो वो बुजदिली से घबराकर पीठ फेर कर भाग जाए
ये उसके ईमान के बिल्कुल मुनाफी बात है। हाँ, पीठ फेर के भागने की जो इजाजत है वो किस सूरत में है? इल्ला मुतहर्रिफन, अगर कोई लड़ाई का पैंतरा बदलना चाहे, यानी उनको कुछ और शो करवा के कुछ और करने के लिए वो भागे और भाग के फिर किसी और तरीके से आके हमला कर ले, तो इसकी इजाजत है। औ मुतहय्यिजन इला फियतिन, या अगर वो कहीं अकेला फंस गया हो तो वहां से भागकर वो पीछे अपनी जमात की तरफ जाके मिल जाए तो फिर भी इसकी इजाजत है। इसके अलावा अगर वो ऐसा करेगा तो फकद बा बिग़ज़ब मिन अल्लाह, वो अल्लाह के गजब का मुस्तहिक हो जाएगा। यहां ये बात समझाई जा रही है, फलम तक़तुलूहुम, पस तुमने नहीं कत्ल किया उन्हें, वलाकिन अल्लाह, और लेकिन अल्लाह ने क़तलहुम, उन्हें कत्ल किया, वमा रमैता, और नहीं फेंकी आपने वो खाक, इज़ रमैता, जो आपने फेंकी थी, वलाकिन अल्लाह, और लेकिन अल्लाह ने, रमा, वो फेंकी, वलियुबलिया, और इसलिए कि वो इनाम अता फरमाए, अलमुमिनीन मिन्हु, मोमिनों को इससे, बला अन हसना, अच्छा इनाम, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, समीउन अलीम, खूब सुनता जानता है, जालिकुम, ये तो हुआ, वअन्नल्लाह, और बेशक अल्लाह, मुहिनु, कमजोर करने वाला है, कई दिल काफिरीन, काफिरों के मकर को, इन तस्तफ्तिहु, अगर तुम फैसला मांगते हो काफिरों, फकद जाअकुम, तो बेशक आ चुका तुम्हारे पास, अल-फतह, फैसला, व इन तंतहु, और अगर तुम अब भी बाज आ जाओ, फहुवा खैर, तो वो बेहतर है, लकुम, तुम्हारे लिए, ये काफिरों को कहा जा रहा है, व इन तऊदू, और अगर तुम फिर शरारत करो, नऊद, तो हम फिर सजा देंगे, यानी हम भी पलटेंगे वापस सजा की तरफ, वलन तुग्नि अनकुम, और हरगिज ना फायदा देगी तुम्हें, फियातुकुम, तुम्हारी जमात, शई आ, कुछ भी, जितने जत्थे जितने लश्कर भी ले आओ, तुम्हें उनसे फायदा नहीं होने वाला, जब हम गजब का फैसला कर लेंगे या अजाब का, तो कौन बचाएगा, वलव का सूरत, अगरचे वो बहुत ज्यादा हो, वअन्नल्लाह, और ये कि अल्लाह, मअल मुमिनीन, मोमिनों के साथ है। अब मोमिनों के लिए ये कितना जाफिजा तराना है, कितना खूबसूरत नगमा है कि सरेआम पूरी कायनात के लोगों, मजहबों, दीनों, मसलकों के लोगों के दरमियान अल्लाह एक ही बात कह रहा है कि मैं किसके साथ हूँ, मोमिनों के साथ, मैं किसके साथ हूँ, मोमिनों के साथ, मेरी मदद किसके साथ है, मोमिनों के साथ। तो हमारे लिए ये बात कितने बड़े एजाज की है, हमें इस खुशी में, इस फख्र में ही वो अच्छे अच्छे काम और अल्लाह की मोहब्बत और इताअत के वो काम कर लेने चाहिए कि दुनिया वाकई हमें वो इताअत की सनद दे दे कि अल्लाह जो मोमिनों के साथ होने का ऐलान कर रहा है वाकई मोमिन इस काबिल हैं। या अय्युहल्लज़ीना, ऐ आमनु, ईमान वालों, अतीउल्लाह, इताअत करो अल्लाह की, व रसूलहु, और उसके रसूल की, वला तवल्लौ अन्हु, और ना फिरो उससे, व अंतुम, हालांकि तुम, तस्मऊन, सुन रहे हो, यानी सुन रहे हो कि अल्लाह क्या कह रहा, वला तकूनु, और ना बन जाना, कल्लदीना, उन लोगों की तरह, कालू, जिन्होंने कहा, समीअना, हमने सुन लिया, वहुम ला यस्मऊन, हालांकि वो नहीं सुनते, इन्ना शर्रद्दवाबी,
बेशक बदतर सब जानवरों से इंदल्लाही अल्लाह के यहाँ असुम वो बहरे अलबुकम गूंगे अल्लाजीना इंसान हैं जो ला याकिलून अकल नहीं रखते वलो आलिम अल्लाह और अगर चाहता अल्लाह फीहिम उनमें खैरा कोई खूबी ला अस्माअहुम तो जरूर सुना देता उन्हें वलो अस्माअहुम और अगर उन्हें सुना भी देता ला तवल्लौ तो वह जरूर पीठ फेर देते वहुम मुअरिदून रूगर्दानी करते हुए यानी मुंह फेरते हुए पीठ फेरते हुए या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए ईमान वालों इस्तजीबू लिल्लाह हाजिर हो जाओ अल्लाह वलिर रसूल और रसूल के लिए इज़ा दआकुम जब वो तुम्हें बुलाएं लिमा युहयीकुम उस चीज के लिए जो तुम्हें जिंदगी देगी वालमु और खूब जान लो अन्नल्लाह कि अल्लाह यहूलु कि अल्लाह यानी अल्लाह का हुक्म यहूलु हायल हो जाता है बैनल मरई दरमियान बंदे व कल्बिही और उसके दिल के व अन्नहु और ये कि इलैही उसी की तरफ तो शरून तुम उठाए जाओ वत्तकू फितना और डरो उस फितने से ला तुसीबन्ना अगर आया तो हरगिज ना पहुंचेगा अल्लज़ीना उनको जिन्होंने ज़लमु जुल्म किया मिनकुम उन मिनकुम जुल्म किया तुम में से खासा खास वालमू और जान रखो अन्नल्लाह कि अल्लाह शदीदुल इकाब सख्त अजाब देने वाला है वज़कुरू इज अंतुम जब तुम थे कलील मुस्तदअफूना बेबस समझे जाते थे फिल अर्द मुल्क में तखौफूना जमीन से मुराद वो जमीन है जो उनके मुल्क की जमीन है तखौफूना डरते रहते थे अन यतखत्तफकुम के कहीं उचक ना ले जाए किसी चीज को झपट लेना उचक लेना कहीं उचक ना ले जाए तुम्हें अन्नास लोग फआवाकुम फिर पनाह दी अल्लाह ने तुम्हें व अय्यदकुम और ताकत दी तुम्हें बिनसरी ही अपनी मदद से वरज़क़कुम और रोजी दी तुम्हें मिनत तय्यिबात सुथरी चीजों से लअल्लकुम तशकुरून ताकि तुम शुक्रगुजार बनो या अय्युहल्लज़ीना ए लोगो आमनू ईमान वालो ला तखूनुल्लाह ना खयानत करो अल्लाह व रसूल और रसूल से व तखूनू और ना खयानत करो ये ला पीछे वाला ही आगे आ रहा है और ना खयानत करो अमानातिकुम अपनी अमानतों में व अंतुम जबकि तुम्हें तालमून मालूम हो व अलमु और जान रखो अन्नमा अम्वालुकुम कि तुम्हारे अम्वाल व औलादुकुम और तुम्हारी औलाद फितना ये सब आजमाइश है व अन्नल्लाह और ये कि अल्लाह इंदहू ये कि अल्लाह इंदहू ही के पास यानी अल्लाह ही के पास अजरुन अजीम अजर अजीम है या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तत्तकू अल्लाह अगर डरते रहोगे अल्लाह से यजअल लकुम तो पैदा कर देगा तुम में फुरकानन हक बातिल में तमीज व युकफ्फिर और उतार देगा अनकुम तुम से सय्यातिकुम
तुम्हारे गुनाह, वया उफिर लकुम और बख्श देगा तुम्हें, वल्लाहु और अल्लाह जुल फजल अजीम बड़े फजल वाला है। वइज और याद करो महबूब के जब यम कुरुबी का खुफिया तदबीरें कर रहे थे आपके साथ, अल्लादीन का फरू काफिर, लियुस भी तू का ताकि वो आपको कैद कर दें, औ या कतलू का या शहीद कर दें, औ युखरिजूक या आपको वतन से निकाल दें, वयम कुरूना वो अपनी खुफिया तदबीरें कर रहे थे, वयम कुरुल्लाह और अपनी तदबीर फरमा रहा था अल्लाह भी, वल्लाहु और अल्लाह खैरु सबसे बेहतर, अलमाकिरीन तदबीर फरमाने वाला है, व इजा तुतला और जब तिलावत की जाती हैं, अलैहिम उन पर आयातुना हमारी आयतें, कालू तो कहते हैं कद बस बेशक, समीअना हमने सुन लिया, लौ नशाऊ अगर हम चाहें, लकुलना तो हम भी कह लें, मिसल हाजा इसकी मिसल यानी कुरान की मिसल, इन हाजा इल्ला नहीं है ये मगर, असातीरुल अव्वलीन किससे कहानियां अगलों के, वाइज कालुल्लाहुम्मा ए अल्लाह इन काना अगर हो, हाजा हुवल हक यही सच, मिन इंदिका तेरे यहां से, फअम्तिर अलैना तो बरसा हम पर, हिजारतन पत्थर, मिनस समा आसमान से, अवितिना बि अजाब यला हम पर अजाब, अलीम दर्दनाक, वमा कान अल्लाहु और नहीं अल्लाह का काम, लियुअज़िबहुम कि वो इन्हें अजाब दे, वअंत फीहिम जबकि आप इन में तशरीफ फरमा हैं, वमा कान अल्लाहु और नहीं है अल्लाह, मुअज़िबहुम अजाब देने वाला इन्हें, वहुम हालांकि वो यस्तग़फिरून मग़फ़िरत तलब कर रहे हैं, वमा लहुम और इन्हें क्या है, अल्ला युअज़िबहुम कि अब भी उन्हें अजाब ना करे अल्लाहु अल्लाह, वहुम यसुद्दून हालांकि वो रोकते हैं, अनिल मस्जिदिल हराम मस्जिद हराम से, वमा कानू और नहीं है वो, औलिया और नहीं है वो इसके मुतवल्ली, इन औलिया नहीं है इसके यानी मस्जिद हराम के मुतवल्ली, इल्लल मुत्तकून मगर मुत्तकी लोग, वलाकिन अक्सरहुम और लेकिन इनमें अक्सर, ला यालमून नहीं इल्म रखते, वमा काना और नहीं थी, सलातुहुम उनकी नमाज, आइंदल बैती बैतुल्ला के पास, इल्ला मुका सिवाय सीटी व तस्दिया और ताली बजाने के, फजूकुल अजाब तो चखो अजाब, बिमा कुंतुम तकफुरून बवजह इसके कि तुम कुफर करते थे, इन्नल्लज़ीन कफरू बेशक काफिर, युन्फिकूना खर्च करते हैं, अमवालहुम अपने माल, लियसुद्दू ताकि वो लोगों को रोकें, अन सबीलिल्लाह अल्लाह की राह से, फसयुन्फिकूनहा तो अब भी वो खर्च करेंगे, सुम्मा तकूनु फिर हो जाएगी, अलैहिम उन पर हसरतन हसरत किस चीज की, खर्च करने, सुम्मा युगलबून फिर वो मगलूब कर दिए जाएंगे, वल्लदीन कफरू और काफिर लोग, इला जहन्नम जहन्नम की तरफ, युहशरून
उठाए जाएंगे। लियमीज अल्लाह, ताकि अलग कर दे अल्लाह अल खबीसा नापाक को मिनत तोयबी पाक से, भैया जाल अल खबीसा और रख दे सब नापाकों को बादहू अला बाद एक दूसरे के ऊपर, फयर कुमाहू फिर ढेर बना दे जमीआ सबका, फैया जाना हूँ सो डाल दे उस सब को फी जहन्नम जहन्नम में, उलाइका हुम यही लोग हैं अल खासिरून खसारा पाने वाले। قل للذين كفروا إن ينتهوا अगर वो अब भी बाज आ जाए तो युग्फर लहुम उन्हें बख्श दिया जाएगा, मा कद सलफ जो कुछ हो चुका, वा इन यऊदू और अगर वो फिर दोहराएं अपने बुरे काम, फकद मदत तो तहकीक गुजर चुका है सुन्नतु तरीका अल अव्वलीन अगले नाफरमानों का, वकातिलूहुम और मुसलमानों तुम लड़ते रहना इनसे, हत्ता ला तकूना हत्ता के ना रहे बाकी फितना कोई फितना, वयकूनद दीनु और हो जाए दीन कुल्लुहू पूरे का पूरा लिल्लाह अल्लाह के लिए, फैन तहाऊ फिर अगर वो बाज आ जाए, फैन अल्लाह तो बेशक अल्लाह बीमा यअमलून बसीर इनके अमाल को खूब देखने वाला है, फैन तवल्लौ और अगर वो फिर जाए, फअलमू तो जान लो अन्नल्लाह के अल्लाह मौलाकुम मौला है तुम्हारा, निअमल मौला वो क्या ही अच्छा मौला, व निअमन नसीर और क्या ही अच्छा मददगार। जी अभी तर्जमे में मैंने आगाज़ की आयत के बारे में बताया, यहाँ मुसलमानों से अल्लाह पाक खिताब फरमा रहा है कि जब काफरों से तुम्हारी जंग हो तो जो कोई काफरों के मुकाबले से भागे तो वो अल्लाह के गज़ब में गिरफ्तार होगा और दोज़ख उसका ठिकाना है। अलबत्ता दो सूरतें ऐसी हैं जिनमें वो पीठ देकर भाग सकता है, वो दो सूरतें मैंने आपको अभी बताई, एक तो ये कि किसी जंगी हिकमत की वजह से कोई हिकमत इख्तियार करने के लिए, यानी जैसा कि वो उनको यूं शो कर रहा हो कि भी मैं भाग रहा हूँ लेकिन वो भाग के दूसरी तरफ से आके हमला कर दे, तरीका बदल के आ जाए, हथियार बदल के आ जाए, पहले से ज्यादा मजबूत होके वापस आके हमला कर दे, तो इस तरह पीठ दे के भागने वाले को भागने वाला नहीं कहा जाएगा। और दूसरी सूरत क्या कि लड़ते लड़ते जमात के लोग दूसरी तरफ निकल गए और ये बीच में कहीं अकेला फंस गया हो तो वहां से भागकर अपनी जमात के साथ जाके मिल के लड़े, तो इस सूरत में भी ये भागने वाला शुमार नहीं होगा, अब इस पे अल्लाह का गजब नहीं होगा बल्कि ये जंग ही होगी और ये जायज होगा। ये आयत क्यों आई, अल्लाह पाक ने ये तरीका क्यों समझाया और इसके बारे में इस अंदाज से हुक्म नाजिल क्यों किया? जंगे ओहद और जंगे हुनैन में जिन सहाबा इकराम के अंदर कमजोरी आ गई थी, कदम उखड़ गए थे, वो लोग इन लोगों के अंदर शामिल नहीं हैं। वहाँ जो हुआ था वो ज़ाहरी हालात को देखकर गलत फहमी की बिना पे हुआ था, यानी वहाँ क्या हुआ था कि जब ये मंजर नज़र आया कि काफिर जो हैं उनको शिकस्त हो गई है
मुसलमानों को फतह हासिल हो गई है। तो इस सूरत में कुछ लोग जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दर्रे पे खड़े किए थे, वो लोग वहां से नीचे आए और उसकी वजह से एक तो डिस्टर्बेंस पैदा हो गई, दूसरे ये कि जंगी ओहद में शैतान ने लोगों के अंदर ये ऐलान कर दिया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए। तो बाद सहाबा इकराम दिल बर्दाश्ता हो गए। होते हैं ना कुछ कमजोर लोग जो ये समझते हैं कि भाई अब जिसके लिए हम सारा कुछ कर रहे थे वो ही नहीं रहा तो हमारी जिंदगी का क्या फायदा और हमारी इन लड़ाइयों का क्या फायदा। ऐसा नहीं था कि उनकी कोई बदनीयती थी, बल्कि जब बंदा दिल बर्दाश्ता हो जाता है सदमे की वजह से तो वह ऐसी बात तब करता है। तो उन सहाबा ने भी जब ये लोगों के अंदर ऐलान सुना कि हजूर तो शहीद हो गए, तो उन लोगों ने ये समझा कि अब जब हमारे प्यारे आका ही नहीं रहे तो फिर हमने यहाँ लड़ के क्या करना है। तो वो लोग वहाँ से यानी पीछे हटे भागे, लेकिन दोबारा से जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये ऐलान करवाया कि ये गलत अफवाह फैलाई जा रही है, तो वो लोग फिर वापस पलट के आ गए। तो और उन लोगों ने फिर उसके बाद अल्लाह पाक से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माफ़ी भी मांग ली, क्योंकि ये बात याद रखिए कि जो अल्लाह का नबी होता है वो अल्लाह नहीं होता, वो अल्लाह का रसूल होता है, वो अल्लाह नहीं होता। तो याद रखिए कभी किसी नबी की या रसूल की इबादत नहीं की जाती, इबादत तो अल्लाह की होती है। तो अल्लाह को कभी फौत नहीं होना, अल्लाह को कभी फना नहीं है। यही बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के वक्त जब सहाबा किराम दिल बर्दाश्ता सदमे से हो गए और हजरत उमर फारूक जैसे जर्री शख्स का ये आलम हो गया कि वो तलवार लेके खड़े हो गए, उन्होंने कहा कि खबरदार किसी शख्स ने ये कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात पा गए, मैं उसकी गर्दन उड़ा दूंगा। ये सदमे से उनका हाल था। तो लोगों के जब हालात देखे तो हजरत अबू बकर सिद्दीक तशरीफ लाए, अल्लाह ने वो सब्र उनको अता फरमाया था, वो कमाल आपको अता किया था कि आपने फरमाया कि लोगों अगर तो तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करते थे तो वो तो वफात पा गए, लेकिन अगर तुम अल्लाह की इबादत करते थे तो अल्लाह जिंदा है। ये ईमान वाले के ईमान का मकाम होता है कि उसका ईमान कितना मजबूत होना चाहिए कि वो कभी भी किसी सदमे से किसी मुसीबत से घबरा कर कभी वो ऐसी बात नहीं करता, ना अल्लाह की ना शुक्री करता है और ना ही उसकी इबादत का इनकार करता है। तो बाहर क्या वो जो मामला हुआ था, तमाम उन सहाबा ने अल्लाह से माफी भी मांग ली और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खुद ऐलान भी कर दिया, दोबारा आयत नाजिल फरमा के अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया कि वाला कद अफल्लाहु अन्हुम, अल्लाह ने उनको माफ कर दिया। ये मैंने क्यों बात समझाई आपको, हो सकता है आप की समझ में ये बात ना आ रही हो, लेकिन आपका समझना इसलिए जरूरी है कि इसके साथ हमारे अकीदे का ताल्लुक है। हमारे यहाँ कुछ लोग जो सहाबा इकराम की मुखालफत करते हैं और उनकी शान में गुस्ताखी करते हैं और सहाबा की मुखालफत में बोलते हैं, ये उन लोगों के खिलाफ और उन लोगों के जवाब में आपका अकीदा मजबूत होना चाहिए कि कोई सहाबी ऐसा नहीं जिसने माज़ अल्लाह अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी में कोई कदम उठाया हो। हाँ, गलती का हो जाना, गलत फहमी का हो जाना, ये नबी के नीचे किसी भी मकाम पे अगर कोई बंदा होता है तो उससे गलती या गलत फहमी का सरजद हो जाना मुमकिन होता है। तो बात ये होती है कि कोई मोमिन किसी गलती या गलत फहमी पर अड़ नहीं जाता, और जब कोई बंदा माफ़ी मांग लेता है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या फरमाता है कि जब कोई सच्चे दिल से किसी भी गलती से माफी मांग ले तो माफी मांगने के बाद वो ऐसे हो जाता है जैसे उसने कोई गलती की ही नहीं, अल्लाह इस तरह उसको पाक साफ कर देता है। तो सहाबा इकराम की तो जमात ही बड़ी मुकद्दस है, उन्होंने तो कोई गलती इस तरह कभी की नहीं कि माज अल्लाह जिससे नबी को दुख पहुंचे या अलैहिस्सलात वस्सलाम की नाफरमानी का कोई ख्याल हो। हाँ, अगर किसी गलती से ऐसा हुआ तो उन्होंने इस अंदाज से माफी मांगी कि उनकी माफी मांगने पे भी रश्क आता है
कि अल्लाह ने उनको कितना इखलास अता फरमा रखा था कि वो लोग अपने आप को किस तरीके से पेश कर देते थे, और जब तक उनको सर्टिफिकेट नहीं मिलता था अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से वो एक कदम भी पीछे नहीं हटते। तो इसलिए अगर कोई भी शख्स सहाबा इकराम पे जुबान दराजी करे तो उसका ये फासिद अकीदा है। हमारा अकीदा ये है कि अकालसलाम के जितने भी सहाबा हैं वो सब जन्नती हैं, वो सब मुखलिस हैं, वो सब नेक हैं, वो सब मुत्तकी हैं, वो सब परहेजगार हैं। तो ओहद के मैदान में भी ऐसे हुआ और जंगे हुनैन में भी इसी तरह हुआ, तो अल्लाह तबारक व तआला ने वहां पर भी उन लोगों के लिए यही ऐलान फरमा दिया। आगे अल्लाह फरमा रहा है कि फलम तक़तलूहुम वलाकिन अल्लाह क़तलहुम, कि ऐ मुसलमानों तुम लोगों ने जो काफरों को मारा है ना जंगे बदर में, तो ये मत समझना कि ये तुमने कत्ल किए, उन सबको अल्लाह ने कत्ल किया। ये क्यों फरमाया? जिस वक्त सहाबा जंगे बदर से वापस आए तो उनमें से कोई ये कहता था कि मैंने फलां काफिर को कत्ल किया, मैंने फलां को कत्ल किया, आपस में उनकी ये गुफ्तगु हो रही थी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आयत नाजिल फरमा दी कि ऐ मेरे महबूब के गुलामों, तुमने जिस जिस को कत्ल किया तुमने अपने जोरे बाजू पे कत्ल नहीं किया, हकीकत में ये तकवीयत, ये जोर, ये सब अल्लाह ने तुम्हारे लिए भेजा। जो मदद अल्लाह ने तुम्हारे लिए भेजी उस मदद की वजह से बड़े बड़े सरदार मारे गए, वरना तुम तो बिल्कुल खाली हाथ थे, तुम्हारे अंदर तो वो ताकत और तुम्हारे पास वो असलहा और वो हथियार नहीं थे, लिहाजा तुम्हें आपस में इस बहस की जरूरत नहीं है, बल्कि ये जो भी तुम्हारे साथ अल्लाह पाक ने ये हुस्ने मामला फरमाया और तुम्हें शानदार फतह अता फरमाई, ये सब अल्लाह की तरफ से हुई। तो इससे ये पता चला कि कोई भी अच्छा काम जब हमसे होता है हमें उसकी निस्बत अल्लाह से अल्लाह की तरफ करनी चाहिए। हम अपनी तारीफें ना करें, अपनी ताकत पे फख्र ना करें, बल्कि ये कहें कि मुझसे जो हुआ ये अल्लाह के फजल से हुआ, मुझसे जो करवाया अल्लाह के करम ने करवाया, मैं इस काबिल नहीं थी। इससे क्या होगा? इससे बंदे के अंदर आजजी पैदा होगी और पहले से ताकत ज्यादा मिलती जाएगी। और अगर हम इस पे फख्र करने लग जाएंगे कि ये सारी मेरी बहादुरी है, ये सारा मेरा कारनामा है, मैंने फलां किया, ऐसे प्लानिंग की, ऐसे इंतजाम किया, तो मैंने किया, तो जब मैं आ जाएगी बंदे के अंदर तो अल्लाह उसको कमजोर कर देगा कि ये बात अल्लाह को कतान पसंद नहीं है। पसंद क्या है? कि हम अपने हर अच्छे काम की निस्बत अपने रब की तरफ करें। फिर आगे अल्लाह ताला अपने महबूब से फरमा रहा है, पहले तो मुसलमानों से फरमाया, अब महबूब से फरमा रहा है कि वमा रोमैता इज रोमैता, ए हबीब जब आपने मट्टी फेंकी तो वो आपने नहीं फेंकी, वलाकिन अल्लाह रमा, वो भी अल्लाह ने फेंकी थी। और ऐसा क्यों हुआ? इसलिए कि इसके जरिए मुसलमानों को वो अच्छा इनाम देना चाहता था। बेशक अल्लाह सुनता भी है और खूब सुनता है, जानता भी है और खूब जानता है, और अल्लाह ही है जो काफरों के दाव फरेब को कमजोर करने वाला है। इस आयत का, आयत के इस हिस्से का शान नजूल ये है कि जिस वक्त काफिर और मुसलमान आपस में आमने सामने हुए, फौजें टकराई, सख्त लड़ाई शुरू हुई, तो अल्लाह के हुक्म से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुट्ठी में खाक ली, एक मुट्ठी में खाक ली, और खाक लेकर आपने शाहतिल वजूह पढ़ा। शाहतिल वजूह का मतलब है कि इनके चेहरे बिगड़ जाएं। आपने एक मुट्ठी खाक ली और ये फरमाया कि शाहतिल वजूह, और वो मुट्ठी में जो खाक थी वो इस तरह से फेंकी। अब आप मुझे बताइए, एक मुट्ठी में जो खाक होती है जब हम यूं करके ऐसे करके भी अगर फेंकें कितने लोगों तक जा पहुंचती है?
उतने ही होंगे ना जो सामने होंगे, जो करीब करीब होंगे। लेकिन वो एक मुट्ठी खाक जो थी, वो काफरों का जो जितना लश्कर था ना, वो सारे के सारे लश्कर की आंखों में वो मट्टी पड़ी। तो ये कौन कर सकता था? ये अल्लाह कर सकता था। अपने महबूब के दस्ते मुबारक से ये अल्लाह ने करवाया, और अल्लाह ने वो ताकत डाली कि उन सब की आंखों में इस कदर खाक पड़ गई कि उनकी आंखें उबल पड़ी। आप देखें, मामूली सी मट्टी क्या एक तिनका चला जाए आंख में तो क्या हशर होता है। तो जब मट्टी से आंखें भर जाएं तो लड़ने के काबिल कौन रहेगा? देखिए अल्लाह की मदद मुसलमानों के लिए, लड़ने के काबिल कौन रहेगा? कहां जाएगी उसकी ताकत, कहां जाएगा उसका असलहा, और कहां जाएगा उसका गुरूर? कुछ भी नहीं हुआ। अब जब उनकी आंखें उबलने लगी, शदीद किस्म की मट्टी जब उनके अंदर पड़ी, तो वो बेबस हुए। तो सहाबा किराम उन काफरों को गिरफ्तार करने लगे, उन्हें कत्ल करने लगे, उनके लिए सब आसान हो गया। तो अब अल्लाह तबारक व तआला अपने महबूब से ये फरमा रहा है कि हबीब, वो जो मैदान जंग में आपने एक मुट्ठी मट्टी फेंकी थी, वो दरअसल आपके अल्लाह ने फेंकी थी। तो अब इसके बाद अल्लाह काफिरों से फरमा रहा है कि ऐ काफिरों, अगर तुम अब भी फैसला मांगते हो तो फैसला तो आ चुका। तुम्हारी तवक्को के बिल्कुल खिलाफ मैंने अपने महबूब के गुलामों को शानदार फतह तो अता कर दी। अब तुम्हें और कौन सा फैसला चाहिए? अब तुम बाज आ जाओ तो खैरुल्लकुम, ये तुम्हारे लिए बेहतर है। और सुन लो, अगर अब भी तुम शरारत की तरफ पलटोगे तो नाउद, फिर हम भी सजा की तरफ पलटेंगे, हम भी तुम्हें दोबारा इससे सख्त सजा देंगे। और ये बात अच्छी तरह समझ लो, वलन तुगनी अनकुम फियातुकुम शैया वलौ कसरत, जितनी चाहे जमातें इकट्ठी करके ले आओ, जितने चाहो बड़े बड़े लश्कर बना के ले आओ, तुम्हारा कोई लश्कर तुम्हें फायदा नहीं दे सकता, कोई लश्कर तुम्हें कामयाब नहीं करवा सकता। इसलिए कामयाब तो वो होगा जिसके साथ अल्लाह होगा, और वह अन्नल्लाहु मअल मोमिनीन, और अल्लाह तो मोमिनों के साथ है, लिहाजा कामयाबी तो सिर्फ उन्हीं को होगी। इसमें भी खिताब मुशरिकों से हो रहा है जिन्होंने जंगे बदर में मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जंग की थी। तो अब पीछे इसका मंजर क्या था? जंग के वक्त अबू जहल ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में और अपने बारे में दुआ की थी। उसने दुआ की कि ए अल्लाह, हमारी दोनों जमातों में से, मेरी जमात और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जमात में से जो तेरे नजदीक अच्छा है ना, तो उसकी मदद कर, और जो तेरे नजदीक बुरा है उसको मुसीबत में मुबतला कर दे। अब देखें, प्रॉब्लम ये होता है कि जो इंसान गुमराह हो जाता है, उसकी अकल पर इतना पर्दा पड़ जाता है कि वो गुमराह होने और बुरे रास्ते पे चलने के बावजूद अपने को सही समझता है। अगर अबू जहल सही ना समझ रहा होता तो वो ये दुआ क्यों करता? सोचिए जरा, वो अपने आप को ताकतवर भी समझ रहा था और अपने आप को ठीक भी समझ रहा था, और माज़ अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गलत समझ रहा था और उनको कमज़ोर समझ रहा था, और उसने इसी नशे में ये दुआ कर दी। तो क्या हुआ? अपनी दुआ अपने गले पड़ गई। वही जो मैंने कल परसों आपको बलअम बिन बाउरा का वाक्य सुनाया, याद है कि वो दुआ क्या करता था? कि बनी इसराइल को तबाह कर दे, उसके मुंह से निकलता था मेरी कौम को तबाह कर दे। तो बंदे की अपनी चालें उसके कदम काट देती हैं, वो खुद अपने लिए बर्बादी का सामान कर लेता है। एक तो ये बात थी, दूसरी बात ये है कि जिस वक्त मुशरिकीन मक्का से
जंग बदर लड़ने के लिए निकले थे ना, तो ये सारे जाके काबे के पर्दों के साथ लिपट गए। काबे के पर्दों से लिपट कर सब लोगों ने ये दुआ की कि ए रब, अगर मोहम्मद हक पर हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इनकी मदद कर, और अगर हम हक पर हैं तो हमारी मदद कर, फिर हमारी मदद कर। अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी इस दुआ के जवाब में ये आयत नाज़िल की जो भी मैंने पढ़ी, कि तुम फैसला मांगते हो तो फैसला तो आ गया, तुमने खुद कहा ना कि जो ठीक है तू उसकी मदद कर, तो जो ठीक है मैंने उसकी मदद भी कर दी और मैंने ऐलान भी कर दिया कि मैं मोमिनों के साथ हूं। तो अब आसमान से फैसला आ गया, इस्लाम की हकानियत सच्ची साबित हो गई, और अबू जहल जो सबका सरदार था जिल्लत और रुसवाई के साथ मारा गया, और जब वो कत्ल हो गया तो उसका सर मुजाहिदीन इस्लाम ने लाके हजूर के कदमों में रखा और पेश किया। तो अल्लाह फरमा रहा है कि ये सारा कुछ होने के बावजूद अगर अब भी ऐ काफिरों मुशरिकों तुम बाज ना आए, तो फिर समझ लेना कि हमारी सजा पहले से भी ज्यादा तुम्हारे लिए होगी, फिर हम भी दोबारा तुम्हें सजा देंगे। हमारी मदद, हमारी नुसरत, हमारी फतह, हमारी तायद, वो सब कुछ तुम देख चुके कि हमने मुसलमानों को किस तरह सुरखरू किया। तो अब गोया के इस आयत में अल्लाह ताला गैब की खबर दे रहा है कि चूंकि तुम लोगों ने अभी बाज आना नहीं, तुम पलट कर फिर बुराई की तरफ आओगे, तुम फिर मेरे महबूब के गुलामों के साथ मुकाबले के लिए निकलोगे, तो समझ लो कि फिर भी तुम मगलूब होगे। जितने मर्जी लश्कर ले आओ, अल्लाह जानता था ना कि अब ये बड़ी जमात तैयार करके लाएंगे, और उन्होंने ऐसे किया। अल्लाह ने पहले ही खबर दे दी कि तुम जितनी बड़ी जमातें जमा करके ले आओ, आखिरकार फतह मेरे महबूब के गुलामों को होगी। मेरे महबूब का दीन गालिब आएगा, मेरे महबूब का दीन पूरी दुनिया में कायम होगा, और तुम्हारा नामो निशान मिट जाएगा। फिर देखिए इस गैब की खबर पर अमल कैसे हुआ। जब जंग मोता लड़ी गई तो मुसलमान सिर्फ 30,000 थे, 30,000 इनके मुकाबले में रूम का बादशाह था कैसर, और कैसर के पास 2,00,000 बंदों की फौज थी। जरा मुआजना करते जाइए, इधर रूम के बादशाह की 2,00,000 की फौज है और इधर लड़ने वाले मुसलमान 30,000 हैं। तीन गुना भी अगर करें तो फिर भी 90,000 बनते हैं, और यहां क्या था, 90,000 नहीं 2,00,000, तकरीबन 7 गुना ज्यादा, कमोबेश 7 गुना ज्यादा लोग काफिर खड़े थे और 7 इससे कम मुसलमान खड़े थे। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वहां पर भी इस्लाम का परचम नीचे नहीं होने दिया, मुसलमानों को फतह अता फरमाया। इसको महसूस कीजिए कि जब मोमिन सच्चा मोमिन होता है और वो दामन मुस्तफा को थामे रखता है और कुरान को अपना सरमाया समझता है और ज़ाबिता हयात समझ के उससे एक कदम पीछे नहीं करता, तो वो अकेला मोमिन भी हजारों पे भारी हो जाता है। उसके बाद जंगे यरमूक लड़ी गई, तो जंगे यरमूक में सिपा सलार हजरत अबू उबैदा बिन जर्राह थे, तो इनके पास सिर्फ 40,000 बंदे थे, मुसलमान सिर्फ 40,000 थे। अब जरा हैरान हो जाइए कि 40,000 के मुकाबले में जो फौज थी दुश्मन की वो 10,00,000 थी, 10,00,000। इधर 40,000 बंदे हैं, उधर 10,00,000 लोग हैं। जब ईमान वाले उनके सामने जाके सीना तान कर खड़े हुए, अल्लाह पाक ने वो नुसरत, मदद और फतह अता फरमाई कि 10,00,000 को शिकस्त हो गई, 40,000 को अल्लाह ने फतह अता फरमाई।
इन्हें कामयाबी अता फरमा दी। अल्लाहु अकबर। तारिक बिन ज़ियाद को देखिए कि इसके साथ उंदलस के बादशाह के खिलाफ लड़ने के लिए सिर्फ 1700 बंदा था। तारिक बिन ज़ियाद के पास 1700 बंदे की फौज थी और दूसरी तरफ जो उंदलस का बादशाह था उसकी फौज के लोग 70,000 थे। 1700 और 70,000, जरा अंदाजा कीजिए। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वो नुसरत और वो फतह अता फरमाई कि तारिक बिन ज़ियाद की फौज ने उंदलस की फौज को कुचल कर रौंद कर रख दिया और अल्लाह ने शानदार फतह अता फरमाई। और इसी जगह पे अल्लामा इकबाल ने कहा था कि ये गाजी ये तेरे पुर असरार बंदे। कितने पुर असरार हैं, आगे लाखों और हजारों के लोग हैं, लेकिन डरते नहीं हैं, घबराते नहीं हैं, पीछे नहीं पलटते और इस शान के साथ निकलते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत उन्हें वो फतह देता है कि दुनिया क़यामत तक उन पे हैरान होती रहेगी। कहा कि ये गाजी ये तेरे पुर असरार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है ज़ौक़े खुदाई। दो नीम इनकी ठोकर से सहरा और दरिया, सिमट कर पहाड़ इनकी हैबत से राई। मोमिन की हैबत इतनी होती है कि पहाड़ भी सुकड़ कर राई का दाना बन जाता है। वो पहाड़ों को कुछ समझते नहीं है, वो इस तरह रोंदते चले जाते हैं, वो जिधर जाते हैं रब फतह अता करता है। तो ये सारी बातें सुनते हुए मत भूलें कि हम भी मोमिन हैं, हमारे साथ भी टाइटल मोमिन का है, लेकिन आज हम कमजोर तरीन मोमिन हैं। आज हमारा ईमान कमजोर तरीन है, हमारा तवक्कुल रब की जात पे ना होने के बराबर रह गया है, हमारे ईमान के अंदर जान खत्म हो चुकी है, हम बेजान मोमिन हैं। यही वजह है कि हम रुस्वा हैं, हम कमजोर हैं, हम बुजदिल इतने हैं कि अपने रब के नाम पर मजबूती से खड़े नहीं हो सकते। यही वजह है कि जिसका दिल चाहता है हमें दबा लेता है, जिसका दिल चाहता है आके गालिब हो जाता है, जिसका दिल चाहता है वो हमारी नस्लें ख़त्म कर देता है, खानदानों के खानदान उजड़ जाते हैं, हमारी गैरत ईमानी हमें खड़ा नहीं करती। तो ये मत भूलिए कि ये सारे बहादुरी और जुर्रत के किस्से ये मर्दों के लिए नहीं होते। हमारी मुस्लिम ख्वातीन ने मर्दों के बराबर जाके जंगें लड़ी हैं, और उनकी जंग ये नहीं थी कि वो घोड़े पे बैठकर ही वहां जाके तलवार चलाती तो उनकी जंग होती। उनकी जंग ये थी कि एक एक वक्त में अगर जरूरत पड़ी है तो दर्जन दर्जन बेटे कुर्बान कर दिए, अपने हाथों से तैयार करके तलवारें नियाम में रख के उनको घोड़ों पे बैठा कर रुख्सत किया है कि जाओ, मैंने तुम्हें आज के दिन के लिए तो पाला था। आज की मां क्या करती है? आपकी बहादुरी यहां काम आती है, आपकी बहादुरी का इम्तिहान इस जगह पे है। आज हमारी माए बहनें मुसलमानों के लिए, इस्लाम के लिए, दीन के लिए क्या कर रही हैं? क्या अपनी औलाद को वो जज्बा दे रही हैं? क्या उनको तैयार कर रही हैं? क्या उनके अंदर गैरत ईमानी का जोश पैदा कर रही हैं? नहीं, उन्हें सिर्फ अपनी कमाई से गरज है, उन्हें सिर्फ अपने मकान बनाने से गरज है, उन्हें सिर्फ अपनी जायदाद इकट्ठी करने से गरज है। तो सामियाते मोहतरम, इसी तरीके ने हमें बर्बाद किया है, इसी तरीके ने हमें कमजोर किया है, इसी वजह से हमारे अंदर ईमान की हरारत खत्म हो गई है, ईमान की गैरत खत्म हो गई है, इसी वजह से आज हमारे अंदर दीन का जज्बा खत्म हो गया है। आज भी अगर हम दोबारा खड़े हो जाए, अपनी जिम्मेदारी को समझें, अपने आप को फखर से देखें कि रब ने हमें क्या बनाया, किस कौम में बनाया, कौन सा दीन अता किया और कौन सी जिम्मेदारियां हमारे ऊपर डाली हैं, तो यकीन कीजिए आज भी वो माएं पैदा हो सकती हैं और वो माएं अपने बच्चे भी पैदा कर सकती हैं। तो इस कुरान को रोजाना समझना और एक एक आयत की तफसीर आपके सामने रखने का मकसद, सुनने और सुनाने का मकसद यही है कि हम अपनी असल पहचाने, हम अपनी असल भूल चुके हैं। हमें आईना देखने की जरूरत है, हम वो हकीकत का आईना देखें
जिसमें हमें एक ईमान वाली औरत का चेहरा नजर आए और हम समझ सकें कि ईमान वाली औरत का किरदार क्या होता है। एक औरत अगर वाकई ईमान वाली है तो वो अकेली कई मर्दों पे भारी हो जाती है। तो जब ये जुर्रत, गैरतमंदी और हमीयत के इन वाकयात को सुनते हैं तो अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होकर अपने लिए वो दौलत मांगा करें, अल्लाह से दुआ किया करें कि या अल्लाह हमसे भी कोई दीन का काम ले ले, हमें भी दीन के लिए पसंद कर ले। अब अल्लाह पाक अगली आयत में मुसलमानों से मुखातिब हो रहा है, फरमा रहा है कि ए ईमान वालों, तुम अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो और कभी भी तुम उससे मुंह मत फेरो और उन लोगों की तरह मत हो जाओ जिन्होंने कहा था कि हमने अल्लाह का पैगाम सुन लिया, हालांकि वो सुनते नहीं हैं। सुनते नहीं का क्या मतलब होता है? आप अपनी बेटी को आवाज दे रहे हो, बार बार आप आवाज दें कि भाई तुम बाहर आओ, आके फला काम करो, तो वो अंदर से जवाब दे दे कि मैंने सुन ली आवाज। जी आप बताइए कि उसका वहीं बैठकर ये कहना है ना कि मैंने सुन ली है, इसको सुनना कहते हैं? नहीं कहते ना। तो काफिर भी ऐसे करते थे। सुनने का मतलब ये होता है कि आप जिस काम के लिए कोई बात सुना रहे हैं, सुनने वाला वो काम करे। अगर वो ये तो कहता है कि मैंने सुना, मैं सुन रही हूं, लेकिन वो टस से मस नहीं होती और वो काम नहीं करती जिसके लिए आप उसे कुछ सुना रहे हैं, तो इस सुनने को सुनना नहीं कहते। तो अल्लाह अपने महबूब के गुलामों से, ईमान वालों से फरमा रहा है कि तुम कभी अल्लाह और उसके रसूल की इताअत से मुंह मत फेरना और उन लोगों की तरह मत हो जाना जिन्होंने सुनने का हक अदा नहीं किया। मतलब क्या है कि मुसलमानों को समझाया जा रहा है कि तुम काफिरों और मुशरिकों की तरह मत हो जाना, हमेशा अल्लाह और उसके रसूल के फरमा बरदार बनना। अब यहाँ हमारी जिम्मेदारी बनती है सामियाते मोहतरम कि हम जरा अपना अंदर से जायजा लें कि हम अल्लाह और उसके रसूल के फरमा बरदार हैं, क्या हम उसकी अताअत गुजारी कर रहे हैं? अगर नहीं कर रहे तो फिर डर जाना चाहिए कि अल्लाह ने हमें मना किया है कि अगर तुम अताअत नहीं करोगे तो फिर मुशरिकों और काफरों की तरह हो जाओगे। तो हमारी जिम्मेदारी क्या बनी इस आयत को सुनकर कि हम तौबा करके अपने आप को अल्लाह और उसके रसूल की इताअत के लिए तैयार करें। जो जिम्मेदारियां दीन ने हमारे ऊपर लगाई हैं हम उनको पूरा करना शुरू कर दें। अल्लाह फरमा रहा है इन्ना शर्र दवाब इंद अल्लाह, अल्लाह के नजदीक सब जानवरों में बदतर जानवर कौन है? अस्सुमुल बुकमु, वो बहरे गूंगे बंदे। देखिए जरा अल्लाह ने क्या मिसाल दी है, सब जानवरों से बदतर जानवर इंसान है। कौन? जो बहरा है, जो गूंगा है और ला याकिलून, जिनको अकल नहीं है। अकल कौन सी होती है? अकल दुनिया के फैसले करने वाली अकल नहीं। याद रखो कि अबू जहल जो था ना, अबू जहल वो अपने इलाके के सारे सरदारों में से भी सबसे ज्यादा समझदार था, बड़ा दाना समझा जाता था, बड़ा अकलमंद था। जहां सारे सरदार अपनी अपनी राय और फैसले सुनाते वो फेल हो जाते, सबसे आला दर्जे की राय, अभी आगे भी हम पढ़ेंगे, वो अबू जहल की होती। लेकिन सुने जरा, कुरान और हदीस ने उसको क्या कहा? अबू जहल जाहलों का बाप, बेअकलों का बाप, बेइल्मों का बाप। तो उस अकल का क्या हुआ, उस दनाई का क्या हुआ जो पूरे मक्का में मशहूर थी, वो किधर गई? पता चला कि जिस अकल से आप अल्लाह की फरमा बरदारी नहीं कर सकते, जो अकल आपको रसूलुल्लाह का मकाम नहीं बता सकती, जो अकल अल्लाह के फरमान पे अमल
करने में आपकी मदद नहीं कर सकती, वो अकल है ही नहीं, वो जानवरों से बदतर इंसान। अकल क्या है? अकल ये है कि आप कभी अल्लाह की नाफरमानी करते नजर ना आए। अकल क्या है कि आप कभी रसूलुल्लाह के गुलामी से बाहर नजर ना आए। और अगर अकल आपसे ये नहीं करवाती तो वो अकल अकल कहलाने की हकदारी नहीं। अल्लाह पाक आगे फरमा रहे हैं कि अगर आलिम अल्लाह फीहिम खैरा ला अस्माहुम, अगर अल्लाह उनमें कोई भलाई जानता तो अपना कलाम उन्हें जरूर सुनवा देता, और अगर वो सुना भी देता तो अंजामे कार वो रूह गर्दानी करते यानी नाफरमानी करते हुए पलट जाते, वो कलाम को कबूल ना करते। इसलिए कि जो काफिर जो मुशरिक की हद तक बढ़ चुके थे, गुस्ताखियां छोड़ने के लिए तैयार ही नहीं थे बल्कि और ज्यादा करते जाते थे, तो फिर वो इस मकाम पे पहुंच जाते हैं कि अब उन्हें कोई नेकी की बात फायदा नहीं देती। अब जाग के सुन रहे हैं या सो के सुन रहे हैं? कितने लोग जाग के सुन रहे हैं? काफी दूर तक लोग बैठे हैं ना, वहां तक तो मुझे नजर नहीं आ रहे। तो आपके हाथ मुझे सबूत दे सकते हैं कि वाकई आप जाग रहे हैं? जो मेरे सामने लोग बैठे हैं माशाल्लाह, ये तो बड़ी तवज्जो से समाप्त कर रहे हैं और मुझे समझ आ रही है कि मेरी बातों की इन्हें भी समझ आ रही है। तो मैं यही एक्सेप्ट करूंगी कि जो बहुत दूर तक लोग बैठे हैं वो भी इसी तवज्जो से बैठे और साथ साथ अपना जायजा लेकर अपने आप को अल्लाह के हजूर पेश करते रहें। यही हमारा सुनने और सुनाने का मकसद है। अच्छा, इस आयत की तफसीर में मुफस्सरीन ने लिखा है कि मक्का के लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये फरमाइश करते थे, आप हमारे सामने उस सही को जिंदा कर दें। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शजरे में पीछे जाके एक बुजुर्ग आते हैं आपके दादाओं में जिनका नाम कुसई है। ये एक बड़े बुजुर्ग थे, बड़े बाबरकत इंसान थे। अब देखे जरा इन लोगों ने मयार क्या बनाया, ईमान लाने का मयार क्या बनाया। हजूर अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि अगर आप हमारे सामने वो जो आपके बुजुर्गों की लड़ी में उस सही नाम के बुजुर्ग थे ना, आप उनको जिंदा करके ले आए तो हम समझेंगे कि आप सच्चे नबी हैं, हम आप पे ईमान ले आएंगे। अल्लाह ने इरशाद फरमाया, ए हबीब, अगर इनकी ख्वाहिश के मुताबिक हम कुछ सही को जिंदा कर भी देते तो ये ऐसे बदबख्त लोग हैं कि उसे जिंदा देखकर भी ये ईमान ना लाते। अल्लाह तो जानता है ना भाई कि आगे चल के कौन बंदा क्या करने वाला है, अल्लाह तो जानता है, उससे तो कोई चीज पोशीदा नहीं, ये फिर भी पलट जाते। इसलिए जो ये चाहते हैं इनकी चाहत पर हर मौजज़ा इनको दिखाने की कोई जरूरत नहीं है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तजीबू लिल्लाहि वलिर्रसूल इज़ा दआकुम लिमा युहयीकुम, ए ईमान वालों, तुम अल्लाह और उसके रसूल के बुलाने पे हाजिर हो जाओ जब रसूल तुम्हें उस चीज के लिए बुलाए जो तुम्हें जिंदगी बख्शेगी। ये कौन सी चीज है? इस आयत से ये पता चल रहा है, सहाबा इकराम को ये अकीदा दिया जा रहा है और पाबंद किया जा रहा है कि ताजदार रिसालत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब भी किसी को बुलाएं, जब भी किसी को तलब करें, उसके ऊपर लाजिम है कि वो जिस हाल में हो हजूर की बात पर लब्बैक कह के पहुंच जाए। वो किसी भी काम में मसरूफ क्यों ना हो। बुखारी शरीफ की हदीस सुनिए, इसका मफहूम और तर्जुमा यह है कि हजरत अबू सईद बिन मुअल्ला कहते हैं कि मैं मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ रहा था, मुझे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाया। क्या समझ आई आपको?
ऊंची बोले, नमाज पढ़ रहे थे, नबी अलैहिस्सलाम ने आवाज दी। हजरत अबू सईद बिन मुअल्ला कहते हैं कि मैं आपके बुलाने पे हाजिर नहीं हुआ क्योंकि मैं नमाज पढ़ रहा था। जब मैंने नमाज मुकम्मल कर ली तो मैं हाजिर हुआ और अर्ज कर दी कि या रसूलुल्लाह फिदा का उम्मी व अभी, मैं नमाज पढ़ रहा था इसलिए नमाज के बाद हाजिर हुआ। अब सुनिए मेरे आका ने क्या फरमाया। आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, क्या अल्लाह ताला का ये फरमान तुमने नहीं सुना, इस्तजीबु लिल्लाहि वलिर्रसूल इजा दआकुम, इजा दआकुम। तुम जिस हाल में, जिस इबादत में, जिस काम में भी मसरूफ हो, जो ही तुम्हें नबी का पैगाम मिले उसको वही छोड़ के नबी की बात सुनो। ये कुरान हमें अदब सिखा रहा है। इसी तरह का एक वाकया और पेश आया। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम हजरत उबई बिन काब के पास तशरीफ लाए और उन्हें आवाज दी कि ऐ उबई। अब हजरत उबई नमाज पढ़ रहे थे, नमाज की हालत में उन्होंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ देखा लेकिन आपकी आवाज पर जवाब नहीं दिया। हजूर की तरफ देखा, नमाज पढ़ रहे थे इसलिए जवाब नहीं दिया। फिर नमाज को मुख्तसर करके मुकम्मल किया ताकि मैं जल्दी हजूर की बात सुनूं और हाजिर हो गए। अर्ज की, अस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वा अलैका सलाम ए उबई, जब मैंने तुम्हें पुकारा तो जवाब देने में किस चीज ने तुम्हें मना किया? अर्ज की, या रसूलल्लाह मैं नमाज पढ़ रहा था। हजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तुमने कुरान पाक में ये नहीं पढ़ा, इस्तजीबु लिल्लाहि वलिर्रसूलि इज़ा दआकुम लिमा युहयीकुम। यही आयत जिसकी मैं तफसीर कर रही हूं, आपने ये फरमाया। तो उन्होंने अर्ज की, या रसूलल्लाह आइंदा ऐसा नहीं होगा। जिंदगी देने वाली कौन सी चीज है? लिमा युहयीकुम, यानी नबी तुम्हें किस चीज की तरफ बुलाएंगे? बाद मुफस्सरीन ने लिखा कि इससे मुराद है ईमान, कि जब तुम नबी की बात पे लब्बैक कहोगे तो ईमान तुम्हें तब नसीब होगा, ईमान की मजबूती तुम्हें तब मिलेगी। इसलिए कि हजूर की जात सिर्फ ईमान नहीं, ईमान की जान है। काफिर मुर्दा होता है, नबी पर ईमान लाने से वो जिंदा होता है। हजरत कतादा ने कहा कि हजूर जिस चीज से जिंदगी देंगे वो चीज क्या है? वो चीज कुरान है, क्योंकि दिलों की जिंदगी इंसान को कुरान से हासिल होती है और इसी कुरान पे अमल करने में हमारे लिए निजात है। अगर हम ये नहीं करते तो हमारे लिए निजात के रास्ते बंद हैं। तो क्या पता चला कि अल्लाह ताला को हमारी नमाजों से गरज नहीं है, हमारी इताअतों से गरज नहीं है। अल्लाह ये चाहता है कि मेरी कायनात में बसने वाला हर जी नफ्स, हर जी रूह मेरे महबूब का गुलाम बन जाए, मेरे महबूब के फरमान पे लब्बैक कहने वाला बन जाए। देख लीजिए, वरना ये उजर कबूल हो जाता। हजूर फरमाते कि ठीक है, तुम नमाज पढ़ रहे थे तो तुमने अच्छा किया नमाज पढ़ के आगे। नहीं, आपने दोनों जगह पे उन सहाबा से ये कहा कि तुम ये उजर पेश कर रहे हो कि मैं नमाज पढ़ रहा था तो तुमने कुरान नहीं सुना। कि अल्लाह ने फरमाया कि इजा दआकुम, तुम जिस हाल में भी हो तुम्हें रसूल का फरमान पहुंच जाए तो वही छोड़ के आ जाओ और पहले आके नबी का फरमान सुनो। और वत्तकू फितना, उस फितने से डरते रहो जो हरगिज तुम में खास जालिमों को नहीं पहुंचेगा। जब इकट्ठा फितना आएगा तो फिर सबको लपेट में ले लेगा। और जान लो कि अल्लाह का अजाब बड़ा सख्त है। इसमें इंसानों को डराया जा रहा है कि अगर जालिमों पर अजाब नाजिल हुआ तो वो सिर्फ जालिमों तक महदूद नहीं रहेगा,
बल्कि उनके साथ रहने वाले नेकोबद सब पे अजाब आ जाएगा। इसलिए मोमिनों को यहां यह समझाया जा रहा है कि वो अपनी ताकत के मुताबिक, अपनी इस्तेआत और कुदरत के मुताबिक अपने इर्द गिर्द होने वाली बुराइयों को रोके। ये है हमारी सबकी जिम्मेदारी। आज हमने जो आंखें बंद कर ली हैं हर चीज से, हम कहते हैं कि हर एक ने अपने लिए अमल करना है, हम किस लिए लड़ाई लें? जरा बताइए ये बात है कि नहीं? आप अपने घर में अपनी सगी बेटी को देखकर, अपनी सगी बहू को देखकर, सगी औलाद को देख के फितने से, लड़ाई से डर के मुंह फेर लेते हैं। अल्लाह क्या फरमा रहा है? अल्लाह फरमा रहे, अगर तुम अजाब से बचना चाहते हो तो फिर तुम्हारी जिम्मेदारी यह है कि तुम जहां रहते हो, जहां चलते फिरते हो, जिन लोगों के दरमियान जीते हो, वहां जब तुम बुराई देखो तो ईमानदार होने की हैसियत से जरूरी है तुम्हारे लिए कि तुम अपनी ताकत के मुताबिक बुराई को रोको। ताकत क्या? अगर तुम पूरे गैरतमंद मोमिन हो तो अपने हाथ की ताकत से बुराई को रोक दो। बोलो कि मेरे होते हुए तुम्हारी ये जरूरत नहीं हो सकती कि ये बुरा काम करो, मेरे होते हुए अल्लाह की नाफरमानी नहीं हो सकती। अपने अंदर इतनी गैरत पैदा कर लो, और अगर समझो कि मैं ये नहीं कर सकता तो फिर अपनी जुबान के जरिए लोगों को बुराई से रोको, अपनी जिम्मेदारी पूरी करो। अगर ये नहीं करोगे तो जब जालिमों पे अजाब आया तुम्हारे ऊपर भी आ जाएगा। और अगर इतने ही कमजोर मुसलमान हो कि ना वो कर सकते हो ना ये कर सकते हो, तो फिर अल्लाह के नबी ने फरमाया कि फिर इतना तो कर लो, इतने ईमान का सबूत तो दे दो कि जहां पे बुराई हो रही है उस जगह को छोड़ के चले जाओ, अपने आप को बचा लो। अगर घर छोड़ने से गुजारा होता है तो घर छोड़ के चले जाओ। अगर किसी नशिस्त, किसी बैठक, किसी मजलिस में बुराई हो रही है तो उसको छोड़ के वहां से उठ जाओ। हमें ये तालीम दी गई ना कि गीबत मत करो। अगर देखते हो कि तुम्हारे दरमियान में लोग बैठे हुए गीबत कर रहे हैं, मना करने से मना नहीं होते, अपने आप को बचाओ, वहां से उठ जाओ। इतना तो कर सकते हैं ना। तो तीसरा और आखिरी कमजोर तरीन दर्जा अल्लाह और उसके रसूल ने फरमाया कि ये रिएक्शन है, रिएक्ट करो। अगर तुम्हारी कोई बात अच्छी नहीं मान रहा तो उनको छोड़ के चले जाओ, कमरे से उठ के चले जाओ, मजलिस लगी है उससे उठ के चले जाओ। अगर इतनी बुराई बुरी है कि उस घर में रहना मुश्किल है तो घर छोड़ के चले जाओ। मोहल्ले में रहना मुश्किल है कि मोहल्ले के लोग बुराई में इतने आगे बढ़ चुके हैं कि कोई बंदा बुराई छोड़ने के लिए तैयार नहीं, तो क्या हमारे सामने कायनात की सबसे बड़ी हिजरत नहीं है कि जब ईमान को लेकर चलना और ईमान का इजहार मुश्किल हो गया तो बागात छोड़ दिए, जमीनें छोड़ दी, मुरब्बे छोड़ दिए, घर छोड़ दिए, जायदादें छोड़ दी, औलादें छोड़ दी, रिश्तेदार छोड़ दिए, और नबी के गुलाम मक्का छोड़ के मदीना खाली हाथ चले। फिर अल्लाह ने कितनी इज्जतें दी, बताइए, सोचिए जरा, कितनी इज्जतें दी। अल्लाह कभी किसी का अमल जाया नहीं करता। तो फिर हमारी जिम्मेदारी क्या बनती है कि हम अपने आप को गैरतमंद मुसलमान बनाएं और लोगों की परवाह करते किए बगैर हम अपने रब और उसके रसूल के हुक्म की परवाह करें, और जितनी तौफीक है अल्लाह फरमा रहा है कि उसके मुताबिक लोगों को नेकी की दावत भी दो और लोगों को बुराई से भी रोको। सबसे ज्यादा जुरत ये होनी चाहिए कि जुल्म करने वाले का हाथ पकड़ लो, उसको रोको, अपने हाथ की ताकत से रोको, नहीं तो फिर जुबान की ताकत से रोको। अगर कुछ नहीं हो सकता अपने दिल में उसको बुरा समझो और अपने आप को बचाओ। वस्कुरु इज़न तुम क़लीलुम मुस्तदअफून फिल अर्द। अल्लाह फरमा रहा है कि आज तुम मेरे कहने पे लोगों को बुराई से नहीं रोकते और नेकी की दावत नहीं देते। जरा याद करो उस वक्त को जब तुम थोड़े से थे, मुट्ठी भर, और बड़े कमजोर समझे जाते थे, और इतना हर वक्त तुम्हें धड़का लगा रहता था कि कहीं कोई हमें उठा के फेंक न दे, कोई उछिप कर न ले जाए। तो सोचो, फआबाकुम
وَأَيَّدَكُمْ بِنَصْرِهِ, پھر اس رب نے تمہیں ٹھکانہ بھی دیا اور تمہیں اپنی مدد سے تقویت بھی عطا کی, اور وَرَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ, اور اس رب نے تمہیں پاکیزہ روزی بھی عطا فرمائی. کیوں سب کچھ کیا؟ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, تاکہ تم اس کے شکر گزار بندے بنو. اب یہاں یہ بات بھی سمجھ لیجئے کہ جب انسان اللہ کی نعمتوں پہ شکر کرتا رہتا ہے تو نعمتیں زیادہ ہوتی رہتی ہیں, اور جس وقت انسان اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کر دیتا ہے تو اللہ نعمتیں اٹھا لیتا ہے, اللہ نعمتیں واپس لے لیتا ہے. تو ہمارے لیے ہر وقت ضروری ہے کہ وہ جو بھی عطا کرے وہ اس کی نعمت ہی ہے, اور ہمیں اس کی نعمت کا شکر گزار بننا چاہیے. یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا, اے ایمان والو دغا مت کرو, خیانت مت کرو اللہ اور اس کے رسول سے, اور نہ تم اپنی امانتوں سے خیانت کرو جان بوجھ کر. اس آیت کی وجہ کیا ہے اتارنے کی, کیوں اللہ پاک نے نازل کی, اس کا ایک واقعہ ہے. واقعہ یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بنی قریظہ, یہ قبیلہ ہے یہودیوں کا, بنی قریظہ کے یہودیوں کا پیچھے ہم نے ذکر کیا تھا کہ مسلمانوں نے ان کے قلعوں کو گھیر لیا, محاصرہ کیا, اور اس کے بعد ان کو نکلنے پہ مجبور کر دیا. تو وہ جو 2 ہفتے ان کے علاقے کو, ان کے قلعے کو محاصرہ کر کے گھیرے رکھا, وہ یہودی جو ہیں وہ تنگ آ گئے. آپ دیکھیں کہ 2 ہفتے اگر ایک قوم کو, ایک محلے کے لوگوں کو بند کر دیا جائے, نہ نکل سکیں, نہ کھا سکیں, نہ پی سکیں, نہ اپنے کام کاج کر سکیں, تو وہ بڑے تنگ آ گئے اور اندر سے ڈر گئے. ان کا ایک سردار تھا یہودیوں کا, کعب بن اسد, اس نے کہا کہ ہمارے پاس 3 آپشن ہیں. ایک یہ کہ جو مسلمانوں کے نبی ہیں ان کو مان لو, ایمان لے آؤ تو ہم آزاد ہو جائیں, ان کی بیعت کر لو, ان کی. اچھا اگلا جملہ اس نے معلوم ہے کیا کہا, یہودیوں کے سردار نے, اس نے کہا کہ سچی بات تو یہ ہے کہ وہ اللہ کے سچے نبی ہیں, وہ نبی مرسل ہیں, اللہ نے ان کو بھیجا ہے, اور یہ کوئی اور نہیں, یہ وہی رسول ہیں جن کا ذکر ہماری کتاب توریت میں پوری طرح موجود ہے. تو ہم ایمان لے آئیں, ہماری جان, ہمارے مال, ہمارا سب کچھ محفوظ ہو جائے. لیکن قوم نے اپنے سردار کی بات نہیں مانی, انہوں نے کہا نہیں نہیں ہم یہ نہیں کریں گے. اچھا اس نے کہا کہ دوسرا آپشن یہ ہے کہ پھر ایسا کرو کہ سارے لوگ اپنے بیوی بچوں کو قتل کر دو, اور پھر ان لوگوں کے ساتھ, مسلمانوں کے ساتھ جنگ کے لیے نکل پڑو. یہ کیسا جملہ تھا؟ یہ اس یقین پر مبنی جملہ تھا کہ اگر تم ان مسلمانوں کے خلاف لڑنے نکلو گے تو تمہارا تو کچھ بچنا نہیں ہے, تو تمہارے بیوی بچے ذلیل و خوار پیچھے ہو جائیں گے, اس لیے بہتر ہے کہ انہیں اپنے ہاتھوں سے پہلے ختم کر دو اور پھر مسلمانوں کے لیے لڑنے کے لیے نکل پڑو, پھر یہ کر لو. تو اب جو اس کی قوم تھی یہودیوں کی, انہوں نے کہا کہ جب بیوی بچی نہ رہے تو اس کے بعد جی کے ہم نے کیا کرنا ہے, پھر جینے کا کیا فائدہ ہے. سردار نے کہا کہ اگر تمہیں یہ بھی منظور نہیں تو پھر یوں کرو کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صلح کی درخواست کرو, شاید کوئی صورت نکل آئے. یہ تیسرا آپشن ہے. انہوں نے یہ آپشن قبول کر لیا, انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم صلح کی درخواست کرتے. جب ان لوگوں نے درخواست کی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سوا اور کوئی بات منظور نہیں کی کہ اپنے حق میں حضرت سعد بن معاذ کے فیصلے کو وہ قبول کر لیں. یعنی جو یہودیوں کی قوم ہے, سعد بن معاذ جو ان کے لیے فیصلہ کریں گے وہ قبول کر لیں, بس اس کے علاوہ ہمارے پاس اور کوئی گنجائش نہیں.
अगर यहूदी तैयार है तो हम सात बिन मास को भेजते हैं अपनी तरफ से नुमाइंदे को, जो वो कहेंगे वो फैसला कबूल कर ले। यहूदी ने कहा कि हम सात बिन मास की बात नहीं मानेंगे, अबू लुबाबा की बात मानेंगे, यानी उन्होंने अपनी पसंद का बंदा बताया। पसंद का बंदा क्यों बताया? इसलिए कि जो अबू लुबाबा थे ना, वो थे तो मुसलमान लेकिन उनके ताल्लुकात उस कबीले के साथ थे, और इनका सारा माल और इनकी औलाद, इनके अहलो याल सब के सब जो हैं वो यहूदियों के उस कबीले के पास थे। खुद तो ये मुसलमान थे लेकिन सारे उनके पास थे। उन्होंने कहा कि भाई जब ये आएंगे तो ज़ाहिर है हम उनको दबा लेंगे और हम कहेंगे कि हमारी मर्जी के फैसले करवाओ। नबी अलैहिस्सलाम ने उन्हीं की पसंद के मुताबिक हजरत अबू लुबाबा को भेज दिया। जब वो गए, बनू कुरैजा ने, यहूदियों के कबीले ने उनसे राय ली, उन्होंने कहा कि आप बताएं कि क्या हम सात बिन माज का फैसला कबूल कर लें, वो जो कुछ हमें कहें वो हमें कबूल हो। तो हजरत अबू लुबाबा ने अपनी गर्दन पे हाथ फेरा। कितना मजबूत ईमान चाहिए अपने आप को बचाने के लिए? अब जरा यहां से आपने ये गौर से सुनना है। हजरत अबू लुबाबा ने हाथ गर्दन पे फेर के यूं इशारा किया, जुबान से बोले कुछ नहीं। क्या मतलब है इसका? मतलब ये इशारा देना था कि अगर तुम सात दिन मास की बात मानोगे तो फिर समझ लो कि तुमने अपनी गर्दनें कटवाने के लिए पेश कर दी। ये इशारा था, बोले कुछ नहीं। हजरत अबू लुबाबा कहते हैं कि जब मैं ये इशारा कर चुका ना, सच्चे ईमान वाले थे ना, हमारी तरह के नहीं थे, कहते मैंने इशारा तो कर दिया लेकिन अब मेरे दिल के अंदर ये बात जम गई, मेरा जमीर मुझे पुकार पुकार के कहने लगा कि मैंने इस्लाम के खिलाफ खयानत कर दी है, मैंने अल्लाह और उसके रसूल के खिलाफ खयानत कर दी है, मुझे ये नहीं करना चाहिए था। जब ये ख्याल पक्का हुआ ना, सुकून नहीं आया दिल को एक गलती करके, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नहीं गए कि जाके माफी मांग लें, बल्कि इतना दर्द इतना दुख अपने आप को पहुंचा कि कहा कि मैं अपने आप को खुद सजा दूंगा कि मैंने ये क्यों किया। आज अगर रियाजुल जन्ना में जिन लोगों को जाना नसीब होता है ना, तो वहां कुछ सुतून है, खास सुतून जिनकी जियारत होती है, वहां एक सुतून के ऊपर लिखा हुआ है उस्तने अबू लुबाबा। सदियां गुजर गई, अबू लुबाबा का सुतून आज भी वहां है। देखिए अल्लाह ने उन लोगों को क्या शान अता फरमाई। शर्मिंदगी से, डर से, खौफ से हजूर के पास जाके माफी मांगने की बजाय उन्होंने क्या किया, वो सीधे मस्जिद नबवी में गए और एक सुतून के साथ जाके अपने आप को बांध लिया, सजा दी अपने आप को, बांध लिया और कसम खा ली कि जब तक मेरी तौबा कबूल नहीं होगी तब तक मैं ना खाऊंगा ना पीऊंगा, बेशक मुझे मौत आ जाए लेकिन जब तक मेरी तौबा कबूल होने की कोई मुझे इत्तला नहीं मिली, मैं इस सुतून से अपने आप को ना खुलवाऊंगा ना बाहर निकलूंगा। बस वक्तन फोक्तन उनकी बीवी आती, वो उनको तबई जरूरत के लिए, तहारत के लिए खोलती और वो तहारत वगैरह कर लेते, उसके बाद वो दोबारा बांध के चली जाती, वही उनका हुक्म होता। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये खबर पहुंची, आपने फरमाया कि अगर अबू लुबाबा मेरे पास आ जाता तो मैं उसके लिए अल्लाह से दुआए मगफरत करता। लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। जब उन्होंने ये किया है तो अब मैं अबू लुबाबा को जाके नहीं खोलूंगा, अब अबू लुबाबा जाने और अल्लाह जाने। अब क्या हुआ कि उस सात दिन तक उस सुतून के साथ बंधे रहे, ना कुछ खाया ना पिया, ना उससे खुले ना रिलैक्स किया, यहां तक कि वो बेहोश होके गिर गए।
अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल करके तौबा की सनद जारी कर दी। सहाबा इकराम ने हजरत अबू लुबाबा को आके खुशखबरी सुनाई। उनने कहा कि अल्लाह की कसम मेरी तौबा कबूल होगी, लेकिन जब तक कायनात के वाली अपने हाथों से आके मुझे नहीं खोलेंगे मैं इस सुतून से खुलूंगा। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और उन्होंने आके अबू लुबाबा को अपने हाथ से खोला। अब उन्होंने कहा कि अब इसके बाद भी मैं समझूंगा कि मेरी तौबा तब मुकम्मल हुई कि जब मैं अपनी कौम की ये बस्ती छोड़ के चला जाऊंगा जिसके अंदर रहते हुए मुझसे ये गलती सरजद हुई, और मैं इससे अपना पूरा माल अपनी मिल्क से निकाल दूंगा, कुछ भी अपने पास नहीं रखूंगा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मना फरमाया कि अल्लाह की राह में इस तरह देने की मन्नत मानना या देने का इरादा करना शरीयत में तीसरे हिस्से तक आपके लिए जायज है, इससे ज्यादा नहीं, क्योंकि आपकी औलाद आपके घर वाले जो इसके हकदार है उनके ऊपर जुल्म नहीं किया जा सकता। ये वो वाकया था जिसके लिए अल्लाह ने ये आयत नाजिल की कि ऐ ईमान वालों, अल्लाह और उसके रसूल के साथ खयानत मत करो। एक एक बंदे की, एक एक सहाबी की शान का जरा अंदाजा कीजिए, कितनी मामूली सी गलती हुई थी, कितना मामूली सा इशारा दिया था, जुबान से एक लफ्ज नहीं बोला, मगर कितना मजबूत ईमान था कि उस गलती ने भी चैन नहीं लेने दिया, फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने भी उनको क्या शान अता फरमाई। आज हमारा क्या हाल है, हम सारा कुछ एक दूसरे को बता के आखिर पे आके कह देते हैं कि किसे देखे मेरा नाना नहीं, और फिर पाक के पाक हो जाते। सारी जिंदगी हमारा जमीर हमें मलामत नहीं करता। बेड़े मोहल्ले की बात हो, रिश्तेदारी की बात हो, घर में पार्टीबाजी की बात हो, हम यही करते हैं ना, जाके छुप के सारा कुछ बताते हैं, आखिर पे ये ताकीद कराते हैं, और कभी हमारे ईमान ने हमें झंझोड़ा नहीं। ये देखिए ईमान क्या है, ईमान क्या चीज है, इसको समझने की कोशिश कीजिए। इसके तकाजे क्या हैं, इसकी शान क्या है, इसकी जिम्मेदारी क्या है। अल्लाह फरमा रहे वअलमु अन्नमा अम्वालुकुम वऔलादुकुम फितना, और ईमान वालों अच्छी तरह समझ लो कि तुम्हारे माल और तुम्हारी औलादे सब फितना हैं, और अन्नल्लाह इंदहु अजरुन अजीम, अल्लाह के हां तुम्हारे लिए बहुत बड़ा सवाब है, बहुत बड़ा अजर है। क्या मतलब है कि ये माल और औलाद जो हैं इनकी मोहब्बत बंदे के अमल में रुकावट बनती है, बंदे की परहेजगारी में रुकावट बनती है, कभी उनका लालच, कभी उनके बेनिफिट्स, कभी उनके फवायद, कभी उनकी जरूरियात बंदे को गुमराह करती हैं। अल्लाह फरमा रहा है कि इन सारी चीजों को, माल को, औलाद को, दौलत को रखो, उतना रखो जिनके होते हुए अल्लाह की फरमा बरदारी में कोई फर्क ना पैदा हो। तुम्हारी औलाद और तुम्हारे माल अल्लाह की फरमा बरदारी में रुकावट ना बने, जब वो रुकावट बनने लगे तो उनसे अलग हो जाओ। क्यों? कि तुम्हें ना औलाद ने बचाना है ना तुम्हारे माल ने, अगर बचाना है तो तुम्हारी अल्लाह की जो अताअत होगी, फरमा बरदारी होगी, उसने बचाना है। और अल्लाह ने जो तुम्हें सवाब अता करना है वो इसी पर अता करना। तो ऐ ईमान वालों, अल्लाह से अगर डरोगे तो तुम्हें वो देगा जिससे हक को बातिल से जुदा कर लोगे, तुम्हारी बुराइयां खत्म कर देगा, तुम्हें बख्श देगा, और अल्लाह तो है ही बड़े फजल वाला। क्या मतलब है? अगर तुम अल्लाह से डरोगे, जो बंदा अल्लाह से डरेगा, कल भी हमने वाक्या पढ़ा ना, वो नौजवान डरने वाला ही था ना अल्लाह से, जिसने कब्र से बोल के हजरत उमर से कहा कि मेरे रब ने अपना वादा सच्चा कर दिया और मुझे दो जन्नतें अता कर दी। तो जो अल्लाह से डरने वाले लोग होते हैं उनको अल्लाह तीन तरह के खास इनाम अता करता है। पहला इनाम क्या होता है कि उनको अल्लाह वो नूर अता कर देता है जिससे उन्हें हक और बातिल की समझ आ जाती है।
उन्हें ये पता चलने लग जाता है कि बातिल क्या है, हक क्या है, और वो कभी बातिल पे चलते नहीं। ये अल्लाह से डरने का पहला इनाम है दुनिया में। और ये जो फर्क होता है ना, हक और बातिल का फर्क, इसी को कहते हैं मोमिन की फरासत, मोमिन की बातिन की आंख खुल जाती है। हदीसे पाक में है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया इत्तकू फरासतुल मोमिन, के लोगों मोमिन की फरासत से डरो। मोमिन जहां तक तुम्हें देखता है ना अंदर तक, उससे डरो, उसके सामने झूठ बोलने से, दगा करने से, फरेब करने से बचो। जो असल मोमिन है, जो अल्लाह के वली हैं, जो नेक मोमिन है, उसको अल्लाह वो नूर अता करता है। فَإِنَّهُ يَنْزُرُ بِنُورِ اللَّهِ, उसकी आंख अपनी नहीं होती, वो अल्लाह के नूर से देखता है, वो अल्लाह के नूर से देखता है। तो सुभान अल्लाह। और दूसरा इनाम क्या होता है? दूसरा इनाम अल्लाह से डरने का बंदे को यह मिलता है कि अल्लाह उसके पिछले गुनाह मिटा देता है। तीसरा इनाम बंदे को यह मिलता है कि अल्लाह ताला डरने वाले बंदे के ऐबों पे पर्दा डाल देता है, उनको छुपा देता है, उनको लोगों के सामने जाहिर नहीं होने देता। ये अल्लाह से डरने के तीन इनाम हैं जो बंदे को दुनिया में हासिल होते हैं। वइज जमकुरु बिकल लदीन कफरू, ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, याद करो जब काफरों ने तुम्हारे खिलाफ साजिश की। साजिश क्या थी? लियुस्बितुक, उन्होंने साजिश की कि तुम्हें बांध दे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ ये साजिश हुई। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने इस वाक्य का जिक्र किया कि कुरैश के काफिर जो थे, बड़े बड़े सरदार, ये उनका एक घर मुकर्रर था जिसको आज हम अपनी जुबान में कमेटी घर कहते हैं, उसका नाम दारुन नदवा रखा उन्होंने। दारुन नदवा में ये सारे लोग जमा हुए एक प्लान करने के लिए। जरा बड़ी तवज्जो से सुनिएगा बात। ये मैंने पीछे अबू जहल का जिक्र किया था, अभी ये वही वाक्य आ रहा है। वो सारे दारुन नदवा में इकट्ठे हुए बड़े बड़े सरदार, ये रातों को छुप छुप के मीटिंग्स करते थे, इस्लाम के खिलाफ प्लान करते थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माज अल्लाह खत्म करने के मंसूबे बनाते थे। ये आज भी चौधरियों के डेरे पे इसी तरह के काम होते हैं ना, ये डेरे बनाए इसीलिए जाते हैं। तो वो भी समझे कि वो मक्का के चौधरियों का डेरा था, वहां पे रात को सारे इकट्ठे हुए। जब वहां जमा हुए ना, ये रियल बात, हकीकी बात सुनिए, शैतान एक बूढ़े नजदी की शक्ल में आके बैठ गया, बूढ़े बाबे की सूरत में आ गया। नजद से आया, उसने ये शो करवाया कि मैं बड़ा खैर खाऊं तुम्हारा और तुम्हारी इस मीटिंग में शामिल होने के लिए आया हूं। जाहरी शक्ल में आया, कहने लगा कि मुझे पता चला कि तुम्हारी बड़ी खास पे मीटिंग और इज्तिमा हो रहा है, तो मैं इसमें शिरकत के लिए आया हूं, तो मैं तुम्हारा साथी हूं, मुझसे कोई बात छुपाना मत, तुमने जो भी बात करनी है मेरे सामने करो। उन्हें तो यह पता था कि एक बुजुर्ग आदमी नजद से आया है, उन्हें थोड़ा ये पता था ये शैतान है। उसने कहा कि मैं तुम्हारी मदद के लिए आया हूं, तुम जो कहना चाहते हो मेरे सामने करो। उन्होंने अपनी उस मीटिंग में उसको शामिल कर लिया। सारे सरदार राय देने लगे कि मुसलमानों के नबी तो वो कम कहते थे, असल में तो नबी इस्लाम उन्हीं के खानदान के एक फर्द थे ना, मक्का ही में पले बड़े, 40 साल आपने वहीं गुजारे, तो वो इसी तरह मुखातब करते थे कि मोहम्मद से पीछा कैसे छुड़ाएं, माजल्ला, मोहम्मद को खत्म करने का कोई मंसूबा कैसे बनाया जाए जिससे हमारी जान छूट जाए और हम अपने पुराने बुत परस्ती के मजहब पे कायम रहें। सारे सरदार राय देने लगे। एक सरदार उनमें था अबुल बुख्तरी,
अबुल बुख्तरी ने कहा मेरा मशवरा यह है कि मोहम्मद को पकड़ कर माज अल्लाह सुम्मा माज अल्लाह एक मकान में कैद कर दो और वहां उस मकान के अंदर उन्हें रस्सियों से बांध दो। ये जरा गौर से सुनिए, ये बातें आपने सुनी नहीं होंगी। ये नबियों के सरदार हैं, अल्लाह के हबीब हैं, जरा देखिए कि उनके लिए साजिशें क्या हो रही हैं। कहा कि मेरी राय ये है कि तुम इन्हें बांध दो, बांध के एक कमरे में बंद कर दो, सिर्फ एक जगह पे छोटा सा सुराख छोड़ दो जिसमें से कभी कभी कोई पानी खाना दे दिया करो, अंदर ही वो खत्म हो जाएंगे, हमारी जान छूट जाएगी। ये जो नजदी शेख आया था शैतान, उसने कहा कि नहीं नहीं नहीं, ये बड़ी नाकिस राय है, तुम क्या समझते हो उनके सहाबी उनके ऊपर जाने कुर्बान करते हैं, अगर किसी को पता चल गया कि हमने ये काम किया है तो वो तो आके ना सिर्फ उनको छुड़ा लेंगे तुम्हारे साथ मुकाबला भी करेंगे। सब ने कहा कि हाँ हाँ ये बात ठीक है। फिर हशाम बिन अमर ने कहा मेरी ये राय है कि इनको एक ऊंट पे सवार करो, जबरदस्ती ऊंट पे बांध कर इन्हें अपने शहर से निकाल दो, कहीं दूर जाके छोड़ो, हमें कोई नुकसान नहीं होगा। इबलीस ने कहा कि नहीं, ये भी बिल्कुल गलत है, तुमने तो बिल्कुल बेवकूफों जैसा मशवरा दिया, तुमने देखा नहीं कि मोहम्मद की बातों में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी तासीर है, इतना जादू है कि गैर बंदा भी गर्विदा हो जाता है, तो तुम अपने इलाके से छोड़ के खुला छोड़ना चाहते हो कि वो जिधर जिधर जाएगा दुनिया उसकी दीवानी हो जाए। ये नहीं करना, ये भी गलत है। अब अबू जहल खड़ा हुआ, अबू जहल ने कहा कि कुरैश के हर खानदान में से एक आली नसब जवान मुकरर किया जाए और इन सारे जवानों को तेज तलवारें दी जाएं और वो सारे इकट्ठे होकर यक बारगी मोहम्मद पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमला कर दें और इन्हें कत्ल कर दें। जब इतने ये सारे नौजवान होंगे तो बनी हाशिम जो लोग हैं यानी हजूर के जो खानदान के लोग हैं, ये इतने कुरैश के जवानों के साथ ना लड़ सकेंगे ना मुकाबला कर सकेंगे, बात ही खत्म हो जाएगी। ज्यादा से ज्यादा यही होगा ना कि हमें खून बहा देना पड़ेगा, कत्ल की दियत देनी पड़ेगी, तो वो दे लेंगे। अब शैतान इबलीस उछला, खुश हुआ, उसने कहा हाँ ये कमाल का मशवरा है, ये मशवरा बड़े कमाल का है, ये बहुत अच्छा है। और उसने अबू जहल की बड़ी तारीफ की कि बड़ी दानिशमंदी का मशवरा दिया है। आप देख लें कि जो इतना काबिल बंदा है लेकिन इस्लाम के खिलाफ, रसूल के खिलाफ, अल्लाह के खिलाफ जा रहा है, तो अल्लाह क्या कह रहा है, ये अबू जहल है, अबू जहल ये जाहिलों का बाप है, इसकी अकल जब सीधे काम के लिए इस्तेमाल नहीं हो सकती। तो यहां इस वाक्य का जिक्र किया गया, अल्लाह ने फरमाया वह यम करू ना, वो बैठ के खुफिया तदबीरें कर रहे हैं, तो सुनो यम करो, अल्लाह की भी खुफिया तदबीर है। वल्लाहु खैरुल माकिरीन, अल्लाह सबसे बेहतरीन तदबीरें करने वाला है। फिर देखिए अल्लाह ने क्या तदबीरें की, अल्लाह ने कहा ए हबीब अपनी हिजरत का बंदोबस्त कीजिए, अली को अपने बिस्तर पे लिटाइए, अबू बकर को साथ लीजिए और चलिए मदीना मुनव्वरा। आप चलिए यहां से निकलिए और गारे सौर में जाके ठहरिए। अल्लाह की तदबीर क्या हुई, बड़े बड़े सरदार ढूंढने के लिए सरपट दौड़े निकले और जाके गारे सौर के सामने खड़े हो गए, हत्ता कि अबू बकर सिद्दीक को उनके पैर नीचे से नजर आ रहे। अल्लाह ने कैसा अंधा किया, आनन फानन गारे सौर के मुंह के ऊपर मकड़ी को हुक्म दिया कि जाला तन, छोटा सा दरख्त का ढूंढ था, कबूतरी को हुक्म दिया कि आनन फानन यहां घोंसला बनाओ और अंडे भी दे दो। कैसे कराइन पैदा होगी कि हर बंदा ये देखकर
सोच भी नहीं सकता था कि इन कमजोर चीजों को तोड़कर कोई अंदर जा सकता है। ये तो पुराना बंद पड़ा हुआ है, पुराने अंडे पड़े हुए हैं, पुराना घोंसला पड़ा हुआ है, पुराना मकड़ी का जाला तना हुआ है। चलो चलो यहाँ को कोई कुछ नहीं है, निकलो यहाँ कहीं और जाके तलाश करो। मेरे रब ने कहाँ ले जाके अपने महबूब को बचाया? कहा वल्लाहु खैरुल माकिरीन। तुम्हें पता ही नहीं कि तुम्हारा रब कितनी आला तदबीरें करने वाला है। और वहां से 3 रातें गुजार कर मेरे आका अबू बकर से जी के हमारा मदीना मुनव्वरा रवाना भी हो गए, कोई पकड़ नहीं सका। और आगे चल के पीछा करता हुआ सराका बिन मालिक पहुंचा भी तो करीब पहुंचा तो जमीन ने पकड़ के अपने अंदर धंसा लिया। किसी को जरूरत ना हो सकी कि रब की तदबीर को तोड़कर मुस्तफा को नुकसान पहुंचा सके। तो अल्लाह ने फरमाया जब उन लोगों के सामने हमारी आयतें पढ़ी जाती हैं तो कहते हैं कि हाँ हमने सुना, हम चाहते तो ऐसी हम भी कह लेते। वो काफिरों की बातें सुनाई कि काफिर कहते हैं कि ये कुरान क्या है, ऐसा तो हम भी ला सकते हैं। लेकिन जब अल्लाह ने कहा कि खुला चैलेंज है, ओपन चैलेंज है, कियामत तक चैलेंज है कि जाओ जब भी ला सकते हो ऐसा कुरान बना के ले आओ, ना कोई लाया और ना कोई कियामत तक ला सकेगा। और जब वो कहने लगे कि अल्लाह अगर यही कुरान तेरी तरफ से हक है तो फिर हम पे पत्थर बरसा, हमें पता चले कि तेरा कुरान हक है, या फिर हमारे ऊपर कोई दर्दनाक अजाब नाजिल कर, हमें पता चले कि हम गलत हैं। ये उन लोगों की जुरत थी। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फिर अजाब भी नाजिल किया। कैसा अजाब नाजिल किया? कि जंगे बदर में उन सारे दावे करने वालों को अल्लाह ने कत्लो गारत कर दिया, कोई उनका नामो निशान बाकी ना रहा। लेकिन खुले तौर पर वो जो अजाब की बात करते थे तो अल्लाह ने फरमाया कि वमा कान अल्लाहु लियुअज्जिबहुम वअंत फीहिम। ए हबीब, ये आपका मकाम है कि आपकी बरकत है कि आप जिस कौम के अंदर हूं मैं उस कौम को अजाब दूं, ये आपके रब की शान नहीं है। और वो लोग भी जहां मौजूद हूं जो इस्तिग़फ़ार करते हूं, जो मुझे याद करते हूं, वो लोग भी जिस कौम में हूं तो उनके होते हुए मैं अजाब नाजिल करूं, ये मेरी शान नहीं है। अल्लाह फरमा रहा है कि इन्हें क्या है कि अल्लाह इन्हें अजाब ना दे। यानी ये इनके लिए अगर कोई खुशफहमी है तो ये उस खुशफहमी से निकल आए। अगर ये समझते हैं कि इनको अजाब नहीं मिलेगा तो इनको अजाब तो पहुंचा। कब पहुंचा? जब अल्लाह पाक ने अपने महबूब के गुलामों से दोबारा मक्का फतह करवा लिया तो फतह मक्का के दिन उन्हें अजाब पहुंचा। या तो वो अजाब है या फिर इससे मुराद आखरत का अजाब है कि अल्लाह इनको आखरत का अजाब देगा। कहा कि ये लोग इस काबिल नहीं है कि खाना काबा के ये मुतवल्ली बने। इसके मुतवल्ली कौन हो सकते हैं? इल्लल मुत्तकून, जो मुत्तकी लोग। लेकिन अक्सर इन लोगों को इस बात का इल्म नहीं है। इसका सबब ये था कि कुफार को अजाब दिए जाने की वजह क्या थी? कि मस्जिद हराम से ये लोगों को रोकते थे, वहां जाके नमाज नहीं पढ़ने देते थे और ईमान वालों को तवाफ़े काबा नहीं करने देते थे। जैसा कि हुदैबिया में भी वाक़या हो चुका पीछे कि मुसलमान मदीना से आए और इन्होंने उनको तवाफ नहीं करने दिया, उमरा नहीं करने दिया। तो कुफार ये दावा करते थे कि हम मुतवल्ली हैं काबे के, हम हरम शरीफ के मुतवल्ली हैं, जिसे चाहेंगे दाखिल होने देंगे और जिसे चाहेंगे रोक देंगे। अल्लाह पाक ने उनके तर्दीद में ये आयत करीमा नाजिल की कि तुम मुशरिक हो और मुशरिक तो अल्लाह के घर में जाने का अहल ही नहीं है, और तुम्हें मुतवल्ली तो कोई मान ही नहीं सकता, ना ही तुम रहोगे मुतवल्ली। वो वक्त आने वाला है जब मेरे महबूब के गुलामी या मुतवल्ली बनेंगे और उन्हीं का यहाँ पे कब्जा होगा। उन लोगों की नमाज क्या थी? इन दल बई थी, काबे के इर्द गिर्द वो क्या करते थे? इल्ला मुका अन व तस्तिया। जब मुसलमान नमाज पढ़ते थे तो वो बाहर चक्कर लगाते और चक्कर लगा के तालियां बजाते और सीटियां बजाते। क्यों ऐसा करते थे? ताकि लोग नमाज में डिस्टर्ब हों
और अंदर जो लोग कुरान पढ़ रहे हैं उनकी आवाजें बाहर दूसरे लोगों तक ना पहुंचे कि और लोग भी कुरान सुन के कहीं मुसलमान ना हो जाए। यहां तक मुसलमानों के लिए रुकावटें और तंगी थी, लेकिन आप आज देख लीजिए कि अगर वो लोग उन मुसीबतों से घबराकर इस्लाम से फिर जाते और इस्लाम लाना छोड़ देते, आज पूरी कायनात में इस्लाम कहां से होता। कितने अजीम लोग थे वो, कितने सच्चे लोग थे, जिन्होंने कितनी कुर्बानियां दी, कितनी मुसीबतें बर्दाश्त की, लेकिन इस्लाम को छोड़ा नहीं, उससे पलटे नहीं, कमजोर नहीं हुए, नबी का दामन नहीं छोड़ा। आज उनकी बरकत है कि आज हम यहां मुसलमान बैठे। तो वो लोग जिन्होंने कुफर किया, वो अपने माल इसलिए खर्च करते हैं कि लोगों को अल्लाह की राह से रोकें, यानी ये कुफार और इनके सरदार, ये मुशरकीन को इसलिए माल देते हैं कि वो माल जिस तरह फंड जमा किया जाता है, वो फंड जमा करके असलहे खरीदते, ताकत बनाते, ताकि लोगों को इस्लाम से रोके और मुसलमानों के खिलाफ जंग करके मुसलमानों को ख़त्म करें। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया कि इनका ये माल खर्च करना अनकरीब इनके लिए हसरत बन जाएगा, निदामत बन जाएगी, और इनको समझ आएगी कि हमने जिस काम के लिए अपने माल बर्बाद किए वो तो हमारी हसरत पूरी नहीं हुई, हमें उसमें कामयाबी नहीं हुई। इस्लाम कमजोर होने की बजाय तो फैलता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। ये पता है क्या करते थे, जब जंगे बदर के मौके पे वो लोग थे जिन्होंने, ये 12 आदमी थे इनके बड़े बड़े सरदार, इन्होंने अपने जिम्मे लिया कि जितने काफिर हमारे साथ निकल रहे हैं मुसलमानों के साथ लड़ने के लिए, तो हम उनको शानदार खाने खिलाएंगे, हम उनकी दावत करेंगे। तो हर बंदा रोजाना अपने लोगों की दावत के लिए 10 ऊंट जिबा करके उनको खाना खिलाता, जब जंगे बदर के लिए ये सारे लोग थे। तो ये माल जो खर्च करते थे इनके मुतल्लक अल्लाह पाक ने आयत करीमा नाज़िल की, तो अल्लाह फरमा रहा है कि ये एक दिन जहन्नम की तरफ सारे जब जमा किए जाएंगे, उस दिन इन्हें पता चलेगा कि इनके ऊपर कितनी हसरत और निदामत तारी होगी। और ये अल्लाह पाक जो बयान फरमा रहा है, क्यों फरमा रहा है और क्यों दोजख में डालेगा, ताकि नापाक और सुथरे एक दूसरे से जुदा कर दे, और जितने नापाक हैं उन सबको एक ढेर बना के दोजख में फेंक दे। ये वो लोग हैं जिनके नसीब में खसारे और नुकसान के सिवा कुछ नहीं। तो हबीब, आप काफरों से फरमा दीजिए कि अगर वो बाज रहे, अब भी अगर उन्हें समझ आ जाए, वो बाज आ जाए, तो जो कुछ गुजर गया वो सारे का सारा उनसे माफ कर दिया जाएगा, बख्श दिया जाएगा। लेकिन अगर वो अब भी बाज नहीं आए तो फिर समझ लें कि जो तरीके अगली कौमों के साथ गुजर चुके हैं वही इनके साथ होगा। और अगर इनसे लड़ो, मुसलमानों से कहा जा रहा है कि अगर ए ईमान वालों, काफरों से यहां तक लड़ो कि शिर्क का, कुफर का गलबा खत्म हो जाए और अल्लाह का दीन गालिब आ जाए, फिर अगर वो अपने कुफर से बाज आ जाए तो अल्लाह उनके कामों को देख रहा है, यानी उनके इस्लाम लाने की उनको जजा देगा। वो कैसा ही अच्छा मौला है, कैसा ही अच्छा मददगार है, वो किस तरह उन लोगों को माफ कर देगा, किस तरह उन्हें कबूल कर लेगा, कि इसकी कोई मिसाल कायनात में नहीं मिलती। यानी तुम अल्लाह की मदद पर भरोसा रखो ऐ मुसलमानों, और काफरों के दुश्मनों की परवाह बिल्कुल ना करो, क्योंकि अल्लाह जिसका मौला बन जाता है उसका कोई और मौला अल्लाह से बेहतर हो नहीं सकता। लिहाजा इस पर यकीन रखो और तुम ईमान के साथ आगे बढ़ते जाओ, दोनों जहानों में तुम्हें कामयाबी मिलेगी। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमारा ये पारा मुकम्मल हो गया। आप सबको जिन्होंने समझा, सीखा, सुना, मोहब्बत पैदा हुई, आप सबको इसकी मुबारकबाद हो। कल इंशाल्लाह हम अगला पारा शुरू करेंगे, और कल मैं आके चेक करूंगी कि आप में से कितने लोगों के पास पारे हैं और कितने लोग उस मोहब्बत के साथ अगले पारे के लिए तैयार हुए। जितने लोगों को
कुछ प्रॉब्लम अगर है तो हमारे पास कम से कम 15 से 20 लोग जो पारा नहीं ले सकते, अल्हम्दुलिल्लाह आप में से कुछ लोगों ने मुझे हदीये जमा करवाए हैं कि हमारी तरफ से उन लोगों को पारा सदका जारिया के लिए ले दिया जाए, तो वो 15 या 20 लोगों तक की गुंजाइश होगी। जब आप पारा देने लगे तो उस वक्त देख लें कि इतने लोग जो है वो अगर अपना हदिया जमा नहीं करवाना चाहते और पारा लेना चाहते हैं तो हम इतने लोगों को उनकी तरफ से सदका जारिया के तौर पे वो पारा पेश कर देंगे, क्योंकि वो रकम उनकी हमारे पास अमानत है और वो आपके लिए तोहफा है। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।